तो दोस्तों ये है आयुर्वेद की खास जड़ी बूटी। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि मौसम जो है बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है और आप खांसी जो है काफ़ी ज़्यादा पेशेंटों में देखने को मिल रही है। दोस्तों आप तरह तरह की दवाई खाकर परेशान हो चुके हैं लेकिन आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही। तो आपको अगर खांसी जल्दी ठीक करनी है तो आपको लेना है 2 ग्राम अकरकरा और आपको 1 ग्राम सौंठ लेनी है। दोनों का अच्छी तरीके से काढ़ा बनाकर 20 ml काढ़ा सुबह में और 20 ml काढ़ा शाम में सेवन करें। आपकी पुरानी से पुरानी और हर तरह की खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स।